बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपको टिनोस्पोर कैडिफोलिया प्लांट के बारे में बताऊंगा। हिबिस्कस प्लांट की तरह टिनोस्पोर कैडिफोलिया के भी बहुत से बेनिफिट हैं हमारी बॉडी पर। टिनोस्पोर कैडिफोलिया को उर्दू में गिलोव बोलते हैं। इसका कॉमन नेम गुडूची है। इसके लीव पान के लीव की तरह होते हैं। अगर इसके टेम्परामेंट की बात करें तो इसका मिजाज गर्म खुश्क दर्जा अव्वल में है और ड्राई। बहुत अतिबा के नज़दीक इसका मिजाज सर्द खुश्क है। टिनोस्पोर कैडिफोलिया इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है। हमारी इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, मजबूत बनाता है। अगर हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा तो हमारे बॉडी के ऊपर कोई भी वायरस या बैक्टीरिया जल्दी अटैक नहीं कर सकता। पिछले साल से एक वायरस बहुत तेज़ी से फैल रहा है, कोरोना वायरस। अगर उसके सिम्टम्स की बात करें तो उसके सिम्टम्स में फीवर, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी। तो टिनोस्पोर कैडिफोलिया इस जैसे तमाम डिजीज़ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। अगर मलेरिया, टाइफाइड, किसी किस्म का भी बुखार हो तो टिनोस्पोर कैडिफोलिया इसको जल्द ख़त्म कर देता है। खांसी के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है, नज़ला ज़ुकाम के लिए भी। अगर हार्ट डिजीज़ की बात करें तो हार्ट के लिए भी टिनोस्पोर कैडिफोलिया बहुत ही बेनिफिशियल है। हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है। प्यूरीफाई ब्लड, ये हमारे खून को साफ़ करता है। लीवर किडनी के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। हमारे लीवर और किडनी में जो फाजल मादे हैं उसको निकालता है, जिससे जिगर और गुर्दे सेहतमंद रहते हैं। डायबिटीज़ वाले पेशेंट के लिए टिनोस्पोर कैडिफोलिया बहुत ही बेनिफिशियल है। हमारी इंसुलिन को बढ़ाता है। स्किन डिजीज़ के लिए भी टिनोस्पोर कैडिफोलिया बहुत ही बेनिफिशियल है। स्किन डिजीज़ में चंबल, खारिश, एलर्जी, इन जैसी तमाम डिजीज़ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हेपेटाइटिस के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। कान के दर्द के लिए भी, अगर किसी के कान में दर्द हो तो इसके लीव का पानी निकाल के कान में डालें तो कान का दर्द ख़त्म हो जाएगा। मोटापे वाले पेशेंट के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। ये हमारी बॉडी से हार्मफुल सब्सटेंसेस को बाहर निकालता है। तो अगर इसके इस्तेमाल की बात करें तो फीवर वाले पेशेंट अजवाइन और गिलोव का पाउडर मिक्स करके लें तो फीवर बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। अस्थमा वाले पेशेंट शहद में इसका पाउडर इस्तेमाल करके लें तो बहुत जल्द अस्थमा वाले पेशेंट ठीक हो जाएंगे। और जो मोटापे के पेशेंट हैं तो इसका जूस इस्तेमाल करें। तो और आप कुछ पूछना चाहें तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। शुक्रिया।